मनीष किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे मेथी पाक। मेथी पाक सर्दियों में होने वाले दर्द और तकलीफ से राहत देता है और ठंड में भी काफी फायदेमंद होता है। हमारे घर में सर्दियों में ठंड से बचने के लिए हर साल मेथी पाक अवश्य बनता है। 250 ग्राम बबूल के पेड़ का गोंद लेंगे। इस गोंद को मम्मी गोंद भी कहा जाता है। गोंद को मिक्सर जार के अंदर क्रश कर उसका पाउडर बनाकर साइड में रख लेंगे। सबसे पहले मध्यम आंच पर गैस चालू करके कढ़ाई में घी गर्म करेंगे। यहाँ हम मोटे तले वाली कढ़ाई इस्तेमाल करेंगे। यहाँ हमने 250 ग्राम शुद्ध गाय का घी लिया हुआ है। घी गर्म होते ही 500 ग्राम गुड़ डालेंगे। गुड़ को छुरी से कुतरकर या बारीक तोड़कर डालेंगे। आप चाहे तो देसी गुड़ का इस्तेमाल भी कर सकते हो। गुड़ को 2 से 3 मिनट तक गर्म घी के अंदर मिलाते रहेंगे। आप देख सकते हो गुड़ घी के अंदर अच्छे से पिघल गया है। गर्म गुड़ में बुलबुले निकलने तक गुड़ को पकाना है। गुड़ को हम तवे की मदद से लगातार चलाते रहेंगे। गुड़ में से हल्के बुलबुले निकल रहे हैं। गुड़ काफी हल्का और फ्लफी हो गया है। गरम गुड़ में बुलबुले निकलते ही मेथी का पाउडर डालेंगे। 250 ग्राम सूखी मेथी का पाउडर लिया हुआ है। मेथी पाउडर को तवे की मदद से गुड़ के अंदर मिला लेंगे। मेथी पाउडर डालकर मिलाते ही गैस की आंच धीमी कर लेंगे। मेथी पाउडर अच्छे से मिला लेंगे जिससे कि गुड़ के अंदर मेथी के गुठले ना बने। 250 ग्राम गोंद का पाउडर मिलाएंगे। यहाँ हमने बावल का गुण यानी कि बबूल के पेड़ का गोंद इस्तेमाल किया है। बबूल के पेड़ का गोंद लगभग सभी वर्ग के लोग यानी कि स्त्री पुरुष बच्चे बड़े और बुजुर्ग भी खा सकते हैं। अब हम बाकी बचे मसाला पाउडर डालकर मिलाएंगे। 50 ग्राम गंठोड़ा पाउडर डालकर मिला लेंगे। गंठोड़ा पाउडर डालकर मिलाने से मेथी पाक का कलर काफी बदल जाएगा। 50 ग्राम सौंठ का पाउडर डालकर मिलाएंगे। गंठोड़ा का पाउडर और सौंठ का पाउडर कमर दर्द में राहत देते हैं, इसलिए ये दोनों पाउडर डालना बहुत ही जरूरी है। अब हम गैस का स्विच बंद कर लेंगे। 25 ग्राम बादाम की कतरन डालेंगे। 25 ग्राम बादाम की कतरन में से मैंने 5 ग्राम बादाम की कतरन को गार्निशिंग के लिए साइड में रख लिया है। यहाँ आप मगज तरी के बीज भी डाल सकते हो। 15 ग्राम खसखस डालेंगे जिसमें से 5 ग्राम खसखस मैंने गार्निशिंग के लिए साइड में रख ली है। बादाम की कतरन और खसखस को मेथी पाक के मिश्रण के अंदर मिला लिया है। इसी स्टेज पर आप 100 ग्राम नारियल का चीन डालकर मिला सकते हो। मेथी पाक को घी से ग्रीस की हुई मिठाई प्लेट के अंदर फैला लेंगे। मेथी पाक को तवे की मदद से प्लेट के अंदर फैलाएंगे। मेथी पाक को तवे की मदद से या फिर कटोरी के पिछले हिस्से से फैला लेंगे। मेथी पाक को मिठाई प्लेट में इवनली फैला लिया है। कटोरी के पिछले हिस्से से मेथी पाक को दबाकर सेट करने से काफी सारा घी ऊपर दिख रहा है। मेथी पाक दबाकर सेट करने से मेथी पाक के टुकड़े बहुत ही अच्छे से निकल पाएंगे। आप देख सकते हो बहुत ही नरम और स्वादिष्ट घी से भरा हुआ मेथी पाक बनकर तैयार है। मेथी पाक के ऊपर 5 ग्राम बादाम की कतरन डालकर सजाएंगे।
5 ग्राम खसखस डालकर मेथी पाक को सजाएंगे। आप चाहे तो सजावट के लिए मगज तरी के बीज इस्तेमाल कर सकते हो। बादाम की कतरन और खसखस को आप अपने हिसाब से ले सकते हो। बादाम की कतरन और खसखस को तवे पे से हल्के से दबा लेंगे, जिससे कि वो मेथी पाक के अंदर सेट हो जाए। अब हम मेथी पाक को टुकड़ों में काटेंगे। मेथी पाक को आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े टुकड़ों में काट सकते हो। दांतदार छुरी की मदद से मेथी पाक के बीचों बीच लाइन बनाएंगे और मेथी पाक को काटेंगे। मेथी पाक को दोनों तरफ से लाइन बनाकर काट लेंगे। मेथी पाक काट कर हमने तैयार कर लिया है। मेथी पाक काफी नरम बना है, इसलिए काटने में बहुत ही आसानी रहती है। अब हम मेथी पाक को आधे घंटे के लिए सेट होने के लिए रखेंगे। आधा घंटा हो गया है और मेथी पाक अच्छे से सेट हो गया है और मेथी पाक के ऊपर रहा घी भी मेथी पाक के अंदर सोख गया है। मेथी पाक सेट होने से मेथी पाक के टुकड़े बहुत ही आसानी से निकल पड़ेंगे। मेथी पाक को किसी धारदार तवे की मदद से निकालकर सर्व करेंगे। आप देख सकते हो नरम दिखने वाला मेथी पाक काफी सेट हो गया है। मेथी पाक के टुकड़े आसानी से निकल रहे हैं। स्वादिष्ट नरम गरम मसालों से भरपूर मेथी पाक बनकर तैयार है। मेथी पाक को प्लेट के अंदर सर्व करेंगे। सुबह सुबह अगर खाली पेट मेथी पाक के एक आध 2 टुकड़े खा लिए जाए तो पूरा दिन बहुत ही स्फूर्ति में रहता है। मेथी पाक शरीर को गर्माहट और ताकत देता है। मेथी पाक में रहा गोंद का पाउडर, मेथी का पाउडर, गंठोड़ा का पाउडर और सौंठ का पाउडर कमर दर्द में राहत देता है। आशा है परंपरागत तरीके से बनाई गई मेथी पाक की मेरी रेसिपी आपको पसंद आएगी। ऐसी और नई रेसिपीज के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।